जंगल उस रात सांस भी धीरे ले रहा था। हवा थमी हुई थी और पेड़ों के बीच अजीब सी खामोशी पसरी थी। दादी माँ ने कांपती आवाज में कहा, आज अगर किसी ने दरवाज़ा खोला तो सिर्फ भूत अंदर नहीं आएगा, हमारी आत्मा भी चली जाएगी। बुंदेलखंड के घने जंगलों के बीच बसा था एक छोटा सा गांव, सोनपुर। गांव जहां सूरज ढलते ही हर घर के दरवाजे बंद कर दिए जाते थे, क्योंकि लोग जानते थे रात यहां किसी की नहीं होती। उसी गांव के आखिरी घर में रहती थीं दादी माँ। कहा जाता था उन्होंने अपनी आंखों से उस जंगल के भूत को देखा था। उस भूत का नाम था मुख छाया। एक ऐसा साया जो इंसानों की आवाज़ चुरा लेता था, उनकी शक्ल अपना लेता था और यादों में घुसकर उन्हें दरवाज़ा खोलने पर मजबूर कर देता था। दादी माँ ने उस रात पूरे घर को चेताया, अगर कोई आवाज़ दे, अगर कोई रोए, अगर माँ की तरह पुकारे तो भी दरवाज़ा मत खोलना। घर में सब डर गए सिवाय रघु के। रघु मन ही मन हंसा, उसे लगा ये सब पुरानी कहानियां हैं। तभी ठक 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 दरवाज़ा हिलने लगा। दादी माँ का चेहरा पीला पड़ गया। उन्होंने चिल्ला कर कहा, मत खोलना। लेकिन तभी बाहर से आवाज़ आई, रघु बेटा दरवाज़ा खोल, तेरी माँ बहुत ठंडी हो रही है। रघु का दिल जोर से धड़कने लगा। उसकी माँ तो सालों पहले मर चुकी थी, लेकिन आवाज़ बिल्कुल वैसी ही थी। दादी माँ चीख पड़ी, ये वो नहीं है, ये मुख छाया है। उन्होंने ज़मीन की ओर इशारा किया, देख उसके पैरों की परछाई, उसके पैर उल्टे हैं। लेकिन रघु का हाथ दरवाजे की कुंडी तक पहुंच चुका था। दरवाज़ा अपने आप चरमराने लगा और धीरे धीरे खुल गया। बाहर कोई इंसान नहीं था, बस दो जलती हुई लाल आंखें और धुएं से बना एक साया, मुख छाया। आधा इंसान आधा धुआं, जिसकी गर्दन असंभव तरीके से मुड़ रही थी। अगले ही पल वो साया रघु के शरीर में समा गया। रघु की आंखें सफ़ेद हो गईं, उसके होंठ हंस रहे थे, लेकिन आवाज़ अब भूत की थी। दादी माँ ज़मीन पर गिर पड़ी। सुबह जब सूरज निकला, गांव वैसा ही था, घर भी वैसा ही था, लेकिन रघु आईने में दिखाई नहीं देता था। दादी माँ ने कांपते हुए कहा, अब वो मेरा पोता नहीं है, अब वो मुख छाया है। कहते हैं आज भी उस जंगल में कोई अगर रात को दरवाज़ा खटखटाए तो वो आवाज़ इंसान की नहीं होती, क्योंकि जंगल दरवाज़ा खोलने वालों को कभी वापस इंसान नहीं बनने देता।